हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे रेनी सीज़न के बारे में। आप सबको रेनी सीज़न अच्छा लगता है ना? बारिश का मौसम हम सबको बहुत अच्छा लगता है। तो आज हम पढ़ेंगे इसके बारे में 10 सेंटेंसेस। लेट्स स्टार्ट। नंबर 1, रेनी सीज़न कम्स आफ्टर द हॉट समर सीज़न। यानी कि रेनी सीज़न जो है वो गर्मियों के मौसम के बाद आता है। नंबर 2, इट स्टार्ट्स इन द मंथ ऑफ जून एंड एंड्स इन सितंबर। यानी कि जून के महीने में ये शुरू होता है और सितंबर तक जाता है। यानी कि जून से सितंबर तक बारिश होती है। नंबर 3, डार्क क्लाउड्स एंड लाइटनिंग इज सीन इन द स्काई। जब बारिश होती है तो आपने देखा होगा कि आकाश में काले काले बादल जो है वो दिखाई पड़ते हैं और साथ ही लाइटनिंग यानी कि बिजली दिखाई पड़ती है ना। अब पढ़ते हैं नंबर 4 की तरफ। नंबर 4, इन रेनी सीजन प्लांट्स, ट्रीज एंड ग्रासेस लुक वेरी ग्रीन एंड अट्रैक्टिव। बरसात के मौसम में हम अपने आसपास देखते हैं कि सभी पेड़ पौधे, घास सब बहुत हरियाली चारों तरफ हमें दिखाई पड़ती है और सब कुछ बहुत सुंदर दिखाई पड़ता है। नंबर 5, पीकॉक्स डांस इन रेन। यानी कि हम सब जानते हैं ना कि मोर को बारिश में नाचना कितना पसंद है। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पीकॉक्स डांस इन रेन। नंबर 6, रेनी सीजन हैज़ वेरी प्लीजेंट वेदर विथ कूल ब्रीज एंड रेन शावर्स। मतलब बारिश के मौसम में चारों तरफ क्या होता है, मौसम जो है वो बहुत प्लीजेंट हो जाता है, बहुत अच्छा लगने लगता है। ठंडी ठंडी हवाएं चलने लगती हैं। बारिश में बूंदों की जो झोंके हमें पड़ते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है। नंबर 7, चिल्ड्रन इंजॉय प्लेइंग इन द रेन। तो आप सबको अच्छा लगता है ना, सभी बच्चों को बारिश में खेलना बहुत अच्छा लगता है। बारिश में कुछ बच्चे पेपर बोट्स बनाकर भी पानी में डालते हैं। इस तरह से खेल खेलना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। नंबर 8, द रेनबो appears very often in rainy season। यानी कि जैसा कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं इंद्रधनुष को, इसमें इसका नाम इंद्रधनुष क्यों है? क्योंकि ये धनुष के आकार का होता है। आप देख पा रहे हैं इस पिक्चर में, तो इसमें 7 रंग होते हैं जिसे हम इंग्लिश में विबग्योर भी कहते हैं। वायलेट, इंडिगो, ब्लू, ग्रीन, येलो, ऑरेंज एंड रेड। तो इस तरह से 7 रंगों से ये इंद्रधनुष बना होता है। नंबर 9, पीपल यूज अम्ब्रेलास एंड रेनकोट्स व्हेन दे गो आउट इन रेन। तो सभी लोग जो बारिश में बाहर जाते हैं तो हम लोग क्या यूज़ करते हैं? अम्ब्रेलास यानी कि छाता और रेनकोट्स। तो रेनकोट से हम काफ़ी हद तक अपने आप को बारिश में बचा सकते हैं। Number 10, rainy season is the most amazing season as it brings joy and happiness। रेनी सीज़न जो है वो हम सबको बहुत अमेजिंग लगता है, बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ये हम सबको बहुत खुशी दे देता है। इस मौसम में हम सबको बहुत अच्छा लगता है, एकदम फ्रेश फील होता है। ठंडी ठंडी हवाएं, अच्छा मौसम, हम इन सब चीज़ को महसूस करके बहुत खुश रहते हैं। Children, you all have to learn all these 10 sentences and enjoy this rainy season. Thank you.